बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल हानिया हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। दोस्तों, जहां हमारे हाथों का खूबसूरत होना बहुत ज़रूरी है और ये हमारी खूबसूरती में इजाफ़ा करता है, इसी तरह खूबसूरत पाँव भी हमारी पर्सनैलिटी को बेहतर बनाते हैं। दोस्तों, आज की रेमेडी लंबी चौड़ी नहीं है बल्कि बहुत ही छोटी और इफ़ेक्टिव है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरी यूनिक वीडियो सबसे पहले देखने को मिल सके। फ्रेंड्स, ये जो आज वीडियो है ये आपकी हील्स के मतलब है, यानी आपकी क्रैक्ड हील को खूबसूरत बनाने के लिए और इसकी जो लाइंस हैं उनको ख़त्म करने के लिए। इसके लिए सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट मैं यूज़ करूँगी वो है पेट्रोलियम जेली, यानी कि वाइसलीन। वाइसलीन का हमने इंतखाब करना है और इससे पहले एक कटोरी ले लीजिए और कटोरी के अंदर हमने ये वाइसलीन जो है ये इंक्लूड करनी है 2 स्पून, यानी हमने 2 जो चम्मच हैं वो वाइसलीन के ले लेने हैं। और इसके बाद इसके अंदर जो चीज़ ऐड करनी है वो मैं आपको बताऊंगी। ये 2 चम्मच भर के आप वाइसलीन के ले लीजिए, क्योंकि आप इस मिक्सचर को स्टोर भी कर सकते हैं। स्टोर करने के बाद आपने डेली इसको यूज़ करना है, इसलिए इसकी क्वांटिटी जो है वो आप इससे भी बढ़ा सकते हैं क्योंकि आप इसको स्टोर कर लेंगे। इसके अंदर जो चीज़ मुझे ऐड करनी है वो है 1 लेमन जूस। ये यानी कि 1 जो लेमन है उसको कट कर लीजिए और उसका जितना जूस है वो इसके अंदर डाल लीजिए, यानी आपके पास 1 टीस्पून जो है वो लेमन जूस होना चाहिए। अब फ्रेंड्स, इसको अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए इस मिक्सचर को। इसके अंदर और कोई चीज़ हमने ऐड नहीं करनी, बल्कि लेमन जूस और पेट्रोलियम जेली को हमने अच्छे से मिक्स करना है। थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, यानी 2 मिनट तक आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, ये मेरे पास जो है वो मिक्सचर रेडी हो चुका है। इसको आप हील्स के ऊपर अप्लाई कीजिए। अप्लाई करके आपने 2 मिनट तक इसका मसाज करना है ताकि ये आपकी लाइंस के अंदर तक चला जाए। और फिर आपने सूती जो सॉक्स हैं वो पहन लेनी है। सूती सॉक्स जब आप पहन लेंगे तो इंशाल्लाह 1 हफ़्ते के इस्तेमाल से आपकी जो हील्स की तमाम लाइंस हैं वो फिनिश हो जाएंगी और आपके जो फीट हैं वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है मेरे दोस्तों को आज की ये छोटी सी इफ़ेक्टिव वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो लाइक के बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा और इसको अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर पास कीजिएगा। कल मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, ढेर सारी दुआओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।